हेलो। सर सर आपके आपके बैंक से बोल रहा हूँ सर। आपके अकाउंट से अभी अभी किसी ने 5,000 विड्रॉ किया है सर। 5,000 सर, 5,000। अच्छा। हाँ, एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड, मैं सॉफ्टवेयर देखो, सॉफ्टवेयर सर। 2,000 रुपए और कोई विड्रॉ कर रहा है सर। 2,000, 2,000। 2000 और ओ, निकाल लिए। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड सर। कोई 15,000 विड्रॉ कर रहा है सर। 15,000। अच्छा जी। सर आपको टेंशन नहीं हो रही क्या? अरे बहन, 175 रुपये पड़े हुए हैं अकाउंट में पिछले 3 दिन से। पहली पार्टी पड़ी तो 18